आज हमको काहे से निकल रहे हो? आज क्या तूफानी करोगे हम? ये मालिक, तुम हमको पीस के पाउडर बना दिया। तुम तो बहुत बदमाश आदमी हो। यहाँ पे क्या हो रहा है भाई? तुम हमारे पिछवाड़े पे क्या डाल रहे हो? सही नहीं हो रहा है। मैं तुम हमें तो काहे एक्सपेरिमेंट कर रहे हो? ये बहुत गलत हो रहा है। ये मालिक बहुत मालिक, तुमने आज हमसे बहुत गलत किया। तुमको हम सुबह दिखाते हैं।